क्या इस खिलौना का मालिक आप ही लोग हैं? ओहो वाह बच्चे लोग, इतना सारा खिलौना का मालिक यही लोग हैं। तो सारा का सारा खिलौना कितना का है? ओहो 1 लाख रुपया का है। ओहो बच्चे लोग 1 लाख रुपए का सारा खिलौना है। ओहो लेकिन इतना पैसा, लेकिन इतना पैसा तो मेरे पास नहीं है। कितने में दोगे आप लोग, बताओ जल्दी। 5 लाख। क्या? 5 लाख। ओहो 5 लाख में? ओहो बच्चे लोग क्या बोलते हो आप लोग, ले क्या? कमेंट करके बताना बच्चे लोग। चलो बच्चे लोग क्या करते हैं, ले लेते हैं। चलो सारा खिलौना हमको दे दो, तुम लोग को दे देंगे 5 लाख, ठीक है ना? ठीक है। एक एक करके खिलौना लेके जाइए, एक एक करके हो एक एक करके। अरे सब जा रहा है, ओ नो सब चल गया एक एक खिलौना लेके बच्चे लोग। हो चलो ये लोग जा कहा रहा है, वहाँ रखने जा रहा है। चलो जल्दी से लेके जाओ एक एक करके। ओ वाह बच्चे लोग, जल्दी से लेके जाओ। धीरे धीरे जाना बच्चे लोग, धीरे धीरे जाना है। ओहो वाह देखो बच्चे लोग ऐसे कैसे लेके जा रहे हैं बच्चे लोग। आप लोग भी ऐसे खेलते होंगे ना खिलौना। ओहो यहाँ भी देखो कितना सारा खिलौना है। ओहो वाह बच्चे लोग, चलो लेके आइए जल्दी से। ओहो वाह, ओहो लेके आओ। चलो एक एक करके लेके आना है। ओ देखो, अरे तो कितना सारा खिलौना लेके जा रहा है। ओ वाह बहुत प्यारा। चलो धीरे धीरे। अरे तुम लोग हंसते क्यों नहीं, हंसो जोर से। ओहो वाह चलो देखो कितना सारा खिलौना लेके जा रहा है। अरे यार तो इतना सारा खिलौना था, धीरे धीरे सभी कुछ लेके जा रहा है। ओ वाह देखो, वाह चलो। अरे आपके पास क्या क्या हाथ में, दिखाओ जल्दी से। ओहो देखो क्या क्या हाथ में। ओ वाह चलो लेके चलो सब लेके चलिए जल्दी से, इधर आइए। चलो वाह देखो बच्चे लोग इतना सारा खिलौना को सारा का सारा यहाँ पे लेके रख दिए हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या है, क्या क्या पसंद है आप लोग में। जल्दी बताओ यहाँ पे कौन से खिलौना पसंद है। चलो आप लोग जल्दी से आओ। आप लोग कुछ बोलना चाहेंगे वीडियो में, जल्दी से बोलो। हम लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर से बोलो बच्चे लोग नहीं सुना है, फिर से बोलो। वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय। देखो बच्चे लोग कितना प्यारा आप लोग के दोस्त है बच्चे लोग। चलो वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, शेयर भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। इससे पहले देखो ये सब क्या क्या है, इतना सारा यहाँ पे टॉयज है, आप देख सकते हैं। सारा का सारा टॉयज आपको भी मिल सकता है। कैसे, वीडियो को लाइक करके बच्चे लोग। चलो बच्चे लोग वीडियो को लाइक करना बच्चे लोग। चलो सब लोग बोलो बाय बाय। चलो बाय बाय बच्चे लोग।